वेलकम यू सर, यू आर मोस्ट वेलकम। एंड आवर टुडेज टॉपिक इज साइकोलॉजिकल फिलोसफी ऑफ एजुकेशन एंड एनईपी 2020। बिफोर स्टार्टिंग द सेशन आई वांट टू इंट्रोड्यूस यू अबाउट द एमिनेंट स्कॉलर प्रोफेसर बलराम सिंह। साइंटिस्ट प्रोफेसर बलराम सिंह इज द प्रेसिडेंट ऑफ द इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस्ड साइंसेज डार्टमॉथ एमए यूएसए। सर यू served as a professor of chemistry, biochemistry, biology since 1992-2014, and you have worked as a founding director of Center for Indic Studies at UMass Dartmouth and director of Platinum Research Center. You wrote and writes aksar on the value of ancient Indian traditions for the modern times. Your research includes Ayurvedic sciences and technology, yoga and consciousness, Vedic education, pedagogy and Vedic social and political traditions. You are also a fellow of Jawaharlal Nehru Institute of Advanced Study, JNU, New Delhi. You are also a member of board BAFS USA and editor-in-chief BAFS blog. You are also a managing editor of Ayurveda Journal of Health and also teaching a course on science of Kriya Yoga to introduce science of a self-study for students by practicing yoga and pranayama and understanding the basis of observations through biology, chemistry and physics concepts. Manager of Kuru Om School and Modern High School for initially for girls, now co-head established in a village in India. President Maryada Foundation for promoting science and education and the founder Heart Now, a trade portal for rural development. So really today we have a great opportunity to hear you, sir. Again, once again, I welcome you, sir. And now mic is over to you, sir. Please start your valuable lecture. Thank you. I was given this topic that you have Indian philosophy and psychology, and I find I did not want to argue with you, so I just put psychological philosophy of education because in India, as you might know, that psychology is not a different subject. It's just part of the philosophy, from what I understand. So I thought I will just talk first about what is psychology. Psychology in India is called Manovigyan. It's interesting, since I have been exposed to these things, you know, why psychology is written the way it is written. You know, in English, it's written P, start with P, S-Y-C-H-O-L-O-G-Y. And I have been always thinking about the origin of psychology. And at one time, you know, I read once, you know, I went to the local library and then found that actually the way psychology started was the observing, I forget the name of the person who has written this, but supposed to be the father of psychology. And he started by observing some women getting possessed. It seems like he had written that when he was in eighth grade or something, and he watched some woman being possessed in the neighborhood. It's a European. So I think the word that comes with this spelling is pisachology, which is like a pisach, that sometimes people think that possess us, both men and women. At least I know in my childhood, from in my village, I used to see that. So I think Manovigyan is a little bit different than Pisachology, if that is the case. So, but philosophy is darshan or logic, as you all know a lot more than I do. And these are all darshan. Yoga is a darshan. Patanjali Yoga Sutra we have. Vedanta is a darshan. That is Bhagavad Gita comes in there. Nyaya, of course, is a darshan. And there are other, you know, three more schools of major schools of thoughts. So India, you know, the philosophy is not exactly logic in India, although logic is part of it. I see Professor
Jayanti Sahu being in the audience also, and she probably introduced me to you. And we are having a course for a while in her college, which is Prosperity Through Philosophy. And so we have had some discussion about darshan versus philosophy. And for India, it is very important. And also particularly, I come from science background where my degree is Doctor of Philosophy, or I have given several students under my guidance who have gotten the philosophy. So philosophy, and I have always this issue, how to deal with it. So I think philosophy is a part of it. Like in our case, we have hypothesis or something like that. We discuss debate, but ultimately in Indian context, philosophy does not end there. It gets to darshan, which means you can see it, which means you can perform it, you can touch it, you can feel it. So that's what the darshan is. And even the logic is also a darshan, because there also there is end, there is an outcome out of it. So I feel that Indian psychology and philosophy are not different. So that's why I put the title the way I put it. And now if you really look at this Bhagavad Gita, then if we want to talk about that, yato yato nischarati manas chanchalam sthiram. Jab aur jahan bhi man bechain aur asthir ho bhatakne lage, tab use wapas lake tatastato nimmet dat manneu vasam nayet. Then usko atma ki or kendrit karna chahiye. So, and this many times people get confused in science, particularly what is atma. But actually, this is very easy and very, very simple for anyone to follow. I mean, we know our man at least. We know hamara man kahin bhi ja sakta hai, kabhi bhi ja sakta hai. Abhi yahan pe hum baith ke baat kar rahe hain, toh when I talked about this, the possession by ghost possessions, bhoot lagta tha logon ko. So then I could get back to my village and my mind is down there. And actually, interesting thing is, I know my mind is there. I know, I means that I, that knows that my mind goes here and there and there. So that means you need to bring it back to I. And this is very important. This is very important Vedantic perspective. That comes from Bhagavad Gita. So manovigyan ka jo pura ki puri jo paristhiti hai, wo hamare yahan pe usko darshan kehte hain. Usko darshan mein hai wo. Isme nahi, manovigyan to ek tarah ka unhone shabd banaya hua hai, but otherwise it is part of the darshan. And then you have, when from that point of view, I wanted to bring a little bit about education. Sraddhavan labhate gyanam tatpara sayetindriya. It's important that, because we are talking about education, that we take it from the same. अच्छा ये हमको जरा बता दें, हिंदी में, इंग्लिश में या दोनों में कैसे आप चाहते हैं, तो आप किसी में से कोई बता दें इसके लिए, क्योंकि मेरी स्लाइड्स बहुत सारी हैं। सर bilingual, bilingual रखिए सर, चलेगा, ठीक है। तो जैसे इसमें है श्रद्धामान लभते क्या ना, बिना श्रद्धा की ज्ञान नहीं होता है, और वो भी हमारी इंद्रियों को संयमित करने के बाद ही होता है। तो इधर उधर भटके नहीं, क्योंकि मन जो है इंद्रियों से भटकता है, इसलिए उसको हम, वी वॉन्ट टू मेक श्योर दैट दैट माइंड इज इन अ पोजिशन टू बी श्रद्धावान। श्रद्धा उसके अंदर होना चाहिए, उपजना चाहिए, then only we can get education. So this is a fundamental of the three topics we are talking about: psychology, philosophy, and education. Now, familiar to me and most practical I see is the yoga darshan, because yoga chitta vritti nirodha. Chitta vritti is something, it doesn't say exactly mind, but chitta is actually chaitanya. But uski vritti jo hai, that is, gets expressed, wo mind ki, man se hoti hai. To aise aksar log kehte hain ki, jaise isme kahin kisi ka translation mera nahi hai, yoga is the mastery of activities of the mind field. Matlab man,
को हम उस पर मास्टरी कर लें तो चित्तवृत्ति निरोधा, निरोधा का इसमें यहाँ पे जो मतलब होता है ऐसे लिखते हैं कंट्रोल है, रेगुलेशन है, चैनलिंग, मास्टरी, इंटीग्रेशन वगैरह, लेकिन ये शब्द आता है निरोधा। रोधा का मतलब होता है रेजिस्टेंस, जहां पे रोध हो, अवरोध होता है, विरोध होता है जिस तरह से। तो बिना रोध के कार अगर साइंटिफिकली स्पीकिंग इंजीनियरिंग के आधार पे अगर अगर सड़क पे रेजिस्टेंस नहीं हो, रोध नहीं होगा तो कार आगे बढ़ेगी नहीं। अगर कभी आप देखें तो कार कभी कभी जहां पे इंडिया में ये नहीं अक्सर नहीं होता, आप लोगों के यहाँ कम से कम कश्मीर में हो सकता हो, जहां बर्फ पड़ जाती है तो उस कार फिसलती, क्योंकि उसमें अवरोध नहीं रह जाता, बहुत फिसल, या कहीं पे तेल वगैरह गिरो, पानी में भी कभी कभी फिसल जाती है अगर ज्यादा पानी है तो जहां पे अवरोध नहीं होता है वहां पे वो फिसलने लगता है, अपने आप फिसलने। तो निरोधा का मतलब यहाँ पे है कि रोध की आवश्यकता ना हो। नी मतलब होता नहीं, रोध का मतलब होता रेजिस्टेंस, जहां पे रोध की आवश्यकता, मतलब आपकी चित्त वृत्ति जो है पूरी तरह से रुक गई है अपने, देयर इज नो नीड फॉर इट टू मूव, मतलब हमको इसका रोध करने की जरूरत नहीं, इसको हम निरोध बनाने की जरूरत नहीं, बल्कि ऐसा हो गया है। तो तदा दृष्टु स्वरूपे अवस्थानम, तब हम देन द सीयर, जो भी सीयर का मतलब दार्शनिक जो है, दैट अपने ट्रू नेचर में रहता है। तो हम अपने ट्रू नेचर मतलब हमारे आत्मा के भाव में हमको होना चाहिए, दैट इज द मीनिंग। अगर हम देखना चाहते हैं मनोविज्ञान का मतलब है, तो मन का जो सबसे बड़ा विज्ञान है ये है योगा चित्तवृत्ति निरोधा। इंटरेस्टिंगली अभी कल परसों ही मेरे कल ही मेरे पास एक यहाँ पे लोकल कोई प्रोग्राम हो रहा है, तो योगा फिलॉसफी साइकोलॉजी, देखिए यहाँ पे भी आपके सब्जेक्ट का मेरे पास किसी ने भेजा, तो मैंने सोचा आपको दिखाएंगे कि किस तरह से लोग इस दोनों चीजों को, साइकोलॉजी एंड फिलॉसफी इज बीइंग इंटीग्रेटेड एंड पर्टिकुलरली थ्रू योगा। तो योग जो है वो ये शायद लगता है सबसे अच्छा विषय है, मैं आई विल ट्राई टू यूज इट अ पार्ट ऑफ इट इन माय प्रेजेंटेशन एंड देन होपफुली वी विल गेट समवेयर विद दिस। ओके, तो अब मन को कुछ जो साइंटिफिक चीजें हुई हैं कि जैसे रिजेक्शन ए रियल पेन, ब्रेन स्टडी शोज, मतलब अगर किसी को इफ यू इज अबाउट स्टिक्स एंड स्टोन्स एंड हर्टफुल वर्ड्स, मतलब हर्टफुल वर्ड्स मन को जाते हैं ना, अगर कोई डंडे से कोई मारता है या कि किसी कोई बात से मारता है, दोनों का ये प्रोसेसिंग ब्रेन में एक जगह होती है, इसका मतलब मन और शरीर एक होता है, ये ऐसा ब्रेन के हिसाब से ऐसा होता है। तो मन का बहुत बड़ा महत्व है। अभी सारी दुनिया में इकोनॉमिक्स की बड़ी ग्रोथ हो रही है और मेनी ऑफ द कंपनीज आर यूजिंग ways to get your mind। अभी आपका फेसबुक में है, कितने लाइक मिले आपको, ये मन की बात है, कितने लोग आपको आपके ट्विटर पे इंप्रेशन कितना है, दैट इज ऑल्सो, इस तरह के सारे जितने भी ये है आजकल मीडिया के जो चैनल्स हैं, सारे लोग ये चाह रहे हैं कि आप मन से उनको किसी न किसी तरह का वीडियो बनाएंगे, इस तरह का बातें लिख देंगे, इस तरह का टाइटल लिखेंगे कि जैसे आपका मन वहां तुरंत चला जाता है। तो मन के हिसाब से वो अपना बेचना चाहते हैं, द होल इकोनॉमी इज बीइंग रन थ्रू दिस माइंड, माइंड गेम, द होल गेम इज माइंड, एंड द पीपल लाइक अस मे नॉट नो दिस, बट द पीपल हु आर मेकिंग मनी दे नो हाउ टू गेट यू टू दोस, एंड अभी नॉट ओनली दोस पीपल हु वांट टू मेक मनी बट ऑल्सो दोस पीपल हु वांट टू कंट्रोल यू, दे ऑल्सो प्ले द सेम गेम, वेदर इज बेस्ड ऑन कहीं कहीं पे दंगे हो जाएंगे, कहीं फसाद हो जाएंगे, कभी इस तरह की बातें उस तरह की बातें, क्योंकि इंसान को फंसाए रखना जो है मन से फंसा लेते हैं और उसी तरह से आपको कंट्रोल किया जाता है। तो थिंग्स आर डन डायरेक्टली थ्रू माइंड। आइंस्टाइन की एक स्टोरी है जो कि उन्होंने पब्लिश किया हुआ था कि उन्होंने मन की बात को बताया है, मन कैसे फंसता है। उन्होंने कहा, व्हेन अ मैन सिट्स विद अ प्रिटी गर्ल फॉर एन आवर इट सीम्स लाइक ए मिनट, but let him sit on a hot stove for a minute and it is longer than any hour. Actually, he has done this experiment. तो ऐसा भी साइंटिफिक अमेरिकन में पब्लिश हुआ था, मन की बात है, अगर आपका मन किसी चीज में लग जाता है तो समय का ही पता नहीं लगता, और अगर मन नहीं लगता है तो एक एक पल भारू हो जाता है। तो ये भी मन की ही, माइंड एंड माइंड की बात है।
अब ये इसी माइंड को भगवान बुद्ध ने सिद्ध किया, या आजकल दलाई लामा इसकी बात करते हैं, तो उनको ये ज्ञान होता है कि व्हाट आर फोर नोबल ट्रुथ्स एंड व्हाट आर एट फोल्ड पाथ. आई मीन आई एम नॉट हियर टू टॉक अबाउट ऑल दिस, बट जस्ट टू गिव एन आइडिया दैट इट इज द माइंड दैट व्हेन यू आर एबल टू अपने मन को अपने बस में जब हम कर लेते हैं, तो फिर ये सारे ज्ञान जो है वो अपने आप प्रकट होने लगता है और ये कर्म धर्म की बातें तब समझ में आती हैं. वैसे भी और योग का जो ओरिजिन है वो 5000 साल पहले से ऐसा मिला हुआ है कि शंकर जी के उसी पॉस्चर उसी पोज में वहां पे जो खुदाई हुई है अवशेष मिले हैं. ऐसा लगता है कि ये बहुत पुरानी विधा है, योग करने की विधा जो है वो बहुत पुरानी है. तो इस योगिक पॉस्चर्स की चीजें हमको मिलती हैं. तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो, दिस इज वेरी ओल्ड आइडिया, दिस इज नॉट नेसेसरली न्यू आइडिया. ओरिजिन ऑफ योगा में भगवान कृष्ण स्वयं कहते हैं कि हमने जो है योग को सूर्य को दिया, सूर्य देवता, सूर्य देवता से ये मनु को मिला. ये मनु कौन है? मनु जिससे आज सारी ह्यूमैनिटी चलती है. मैन शब्द जो आता वहां से आता, हो सकता है इसकी उत्पत्ति मन से भी हो, और जो कि मनवंतर वगैरह जो होते हैं, तो ये सारे मैन जो है वो मनु, मैन शब्द जो है वो मन से आता, जिसके पास मन हो या जो मन को का विकास जिसके उसमें हो. वैसे भी जो हमारी कोश पंच कोशाएं हैं उसमें भी ये कहा जाता है कि अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, फिर ज्ञानमय कोश. जब मन को अपने वश में करके व्यक्ति आगे बढ़ता है तभी ज्ञान होता है. जैसे कि हमने अभी तक ये देखा कि मन को जब तक हम अपने वश में नहीं करेंगे तब तक हमको ज्ञान का वो भाव नहीं होता है. तो हम ज्ञानमय कोश में मनुष्य आता है वो जब तक मन को अपने बस में नहीं करता ज्ञानमय कोश में नहीं पहुंचता. और वो मनु शब्द से भी आता है जो कि योग की क्रिया है. योग जो है वो सूर्य और सूर्य से मनु, मनु से फिर सारे इंटायर ह्यूमैनिटी पूरी मानव जाति को मिला हुआ है. अब मैं थोड़ा सा और फिलॉसफी में, वेद में श्रुति परंपरा है, उसमें सामवेद के कुछ अंश ऋग्वेद के समकक्षी हैं और वो रीत प्रारंभ से मानी जाती है. तो सामवेद कारण ज्ञान आकाश तत्व में होता है. अभी ज्ञान की बात कर रहे हैं तो होता कहाँ फिलॉसफी में? ज्ञान आकाश तत्व में होता है और उसका आकाश तत्व की तन्मात्रा है ध्वनि. तो हम जो बोल भी रहे हैं ये भी इसी तरह से है. संगीत से भी ज्ञान होता है. लोगों को तरह तरह के और उपकरण है जिनसे लोगों को ज्ञान होता है. संगीत अथवा गायन दाहिने मस्तिष्क का कार्य है और तार्किक ज्ञान बाएं मस्तिष्क का कार्य. मतलब दोनों में जो यहाँ पे तर्क की बात हो रही, फिलॉसफी भी है, लेकिन जो ज्ञान की जो प्रकट होता है वो दाहिने से ऑटोमेटिकली होता है. तो इसलिए गाना बना हुआ है, शब्दों का समूह है. गण जो गणित से आता है, गण गणमान्य गणना गणित, ये सारी चीजें भी एक तरह से तर्क हैं, लेकिन अल्टीमेटली गण जो होते हैं जिनके स्वामी गणेश हैं उनका उनकी उत्पत्ति भी यहीं से आती है. फिर अब शिक्षा, शिष्य, सीखना एवं सिखाना, ये सारी बातें सामवेद में हैं. कुछ सामवेद का मतलब वो तो वो है संगीत का के आधार पर उसमें मंत्र का उच्चारण होता है, उसमें हमको ये ज्ञान मिल सकता है. और शिक्षक, आचार्य, गुरु, ये सारे इसमें आते हैं. शिक्षा, शिष्य, सीखना, सिखाना. शिक्षक और शिष्य में ज्यादा फर्क नहीं, दोनों की उत्पत्ति लगभग एक ही है. जब हम पढ़ाते हैं तो पढ़ते भी हैं और सीखते ज्यादा हैं. हम सारे लोग जो अभी आज शिक्षक हैं उनको ये पूरा आभास है कि जब हमने सिर्फ एग्जामिनेशन के लिए लिखा था तो दैट वाज जस्ट एन इजी थिंग टू डू रिलेटिवली स्पीकिंग, बट व्हेन यू हैव टू टीच देन यू रियली हैव टू नो इट बिकॉज़ समबडी कैन आस्क यू अ क्वेश्चन. एंड सो और उसमें दक्षता, कार्य क्षमता, कौशल, ये हमारे यहाँ के मापदंड थे. मैं ये कुछ चीजें इंट्रोड्यूस यहाँ इसलिए कर रहा हूँ कि आई वांट टू टॉक अबाउट अभी आपका एनईपी के बारे में भी कुछ बातें करेंगे. तो ये है हमारे यहाँ की दक्षता, कार्य क्षमता, कौशलता. ये देखने के अगर हमने सीखा है तो हमारे अंदर हमको दक्ष होना चाहिए. और योगा कर्मसु कौशलम, ये कर्म का जो कुशलता है वो भी योग को माना जाता है. वो कर्म का की जिसके अंदर कुशलता है उसको भी योग मानते हैं, क्योंकि उसमें पूरा मन लगाना पड़ता है. तो अभी इंडिया के पास आप जो ये कार्य कर रहे हैं, जो कि मैंने पहले बताया कि वी आर इस इज अ ग्रुप ऑफ टीचर्स हु आर अपहोल्डिंग द होल इंटायर इंडिया
the student population, which is really a very big in this world right now. Today, India is the youngest country with the youngest and largest young people who are in India. About 600 million people below 35 years of age, which means you really have the whole idea that you can advance in the whole world. Actually, you have full power of it. अब ये चित्त वृत्ति निरोधक जो है, थोड़ा सा हम इसको आज के जीवन की समस्याओं में कैसे फंसे हुए हैं, उलझे हुए हैं लोग, उनको कैसे क्या समझाया जा सकता है? तो एक तो लोगों के अंदर जो आइडिया है फ्रीडम का, इंडिपेंडेंस चाहिए, इक्वालिटी चाहिए, इसी के लिए सब लोग लड़ रहे हैं. हमको हमको इक्वालिटी चाहिए, हमको इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता चाहिए, हम जैसा चाहें वैसा करें, और हमको पूरी फ्रीडम होनी चाहिए इसके लिए. तो ये चित्त वृत्ति निरोधा से, ये इसके माध्यम से भी इस चीज को देखा जा सकता है. चित्त वृत्ति निरोध जब होगा तो ये तो हमने योग सूत्र का है दूसरा, पहले अध्याय में दूसरा जो है श्लोक है, सूत्र है, योग चित्त वृत्ति निरोधा. पहला वाला है अथ योग अनुशासनम. फिर दूसरे पतंजलि सूत्र के दूसरे चैप्टर का पहला सूत्र है, दूसरे अध्याय का पहला सूत्र है, तपः स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधानानि क्रिया योगा. वो क्रिया योग की बात अभी इंट्रोडक्शन में थोड़ी सी बताई गई थी. तो तप करना पड़ता है, चित्तवृत्ति निरोध करके फिर तप करना पड़ता है, और उसको टेस्ट करना पड़ता है कि सही में हमारा ये निरोध हो चुका है कि नहीं. तो और ऐसे समय में तप का मतलब होता है संघर्ष, जीवन का संघर्ष. और फिर अपने को स्टडी करते हैं कि हाउ एम आई डूइंग, और जब हम अपने का ही ऑब्जर्वेशन करते हैं तब हमको ज्ञान होता है अपने प्रकृति का, या स्वधर्म जिसको कहेंगे. धर्म का मतलब यहाँ रिलीजन से नहीं है, इसका कभी मतलब ऐसा नहीं था, लेकिन कोई दूसरा शब्द नहीं, इसलिए लोग धर्म बोलते हैं. स्वधर्म का, धर्म का मतलब अपनी प्रकृति, हमको हमारे जितने हमारे अंदर ही हमारा शरीर, हमारा मन, हमारी आत्मा किस तरह से आपस में मिलते जुलते हैं. और ये जब आपत्तिकाल विकट परिस्थितियों में ऐसा होता है तब अपने को सही पता लगता है. जैसे सोने को अगर हमको सही में पता करना कि सोना है तो आग में डालना पड़ता है, तो उसी तरह से हमको जीवन में इस तरह की बातें करनी पड़ती, तब हमको अपना स्वभाव पता लगता है, हम स्वभाव हमारा है क्या. और फिर हम ये कहते हैं, हमारे यहाँ के दर्शन में ऐसा कहते हैं कि व्यक्ति को तटस्थ होके अपने अपना स्टडी करना चाहिए, और तटस्थ होके अपने को समझ के और दूसरों को भी उसी तरह समझना चाहिए. एक दूसरे का स्वभाव कुछ और हो सकता है, और तब जब हम अपना भाव स्वभाव समझ गए डिटैच्ड रूप में, तटस्थ रूप में, तब हम ये मानते हैं कि हम अपने में स्थापित हो गए, या जिसको कहते हैं स्वस्थ, मींस इसको कहते हैं स्वस्थ होना. अगर आपके अंदर ये भाव नहीं, आप स्वस्थ नहीं, आप बीमार हैं. ये सारे लोग बीमार हैं जो ये नहीं करते हैं, और इसलिए सारी परेशानी है, क्योंकि पूरे समाज में बीमारी हो गई है, पूरे दुनिया में बीमारी हो गई है, यहाँ तक कि पूरे ब्रह्मांड में बीमारी हम पैदा कर रहे हैं इस तरह की बातें करके. तो हमारे लिए ये बहुत आवश्यक है, और जब ये हो जाएगा तब हमको स्वकर्म करने में, निष्काम कर्म करने में कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि हम अपने में स्थापित हो गए हैं. और जब ऐसा हो जाता है तब समानता आती है, इक्वालिटी तब आती है. इक्वालिटी ऐसे नहीं आती, डिमांड करने से नहीं होती है, आपको काम करना पड़ता है. समानता जब तब आ जाएगी, सभी लोग अपने अपने स्वकर्म में लगेंगे तो समानता हो गई, सभी का अपना हो गया, और फिर उसका सभी को अधिकार मिल गया. अधिकार मतलब जो ऐसे अपने हिसाब से करेगा, जो कार्य करेगा, अधिक कार्य जिस अधिकार का एक साधारण रूप से देखना है तो देखें अधिक कार्य कैसे किया जाता है, तो फिर हमको उपयुक्त फल मिलेगा, वो हम एक्सेप्ट करेंगे, जो क्योंकि हम ऑलरेडी इस विधि से जा चुके हैं. और तब इसलिए कर्मण्डे बाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन का की बात समझ में तभी आएगी जब हम इतना सब करेंगे, कर्म स्वकर्म तक पहुंचेंगे, और तब ये हुआ अधिकार क्या है, हमारा क्या बनता है, तब हम ये समझ पाएंगे कि कर्म पर ही अधिकार है, फल पर नहीं. ये उपयुक्त फल हम एक्सेप्ट करेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. और ये जो है एक बड़ी साइंटिफिक, मेरे हिसाब से बहुत ही साइंटिफिक विधा है, और इसको उस जैसे इसमें कहा अनबायास होना चाहिए. साइंस में यू कैन नॉट बी बायास, सो साइंस में यू हैव टू बी अनबायास, व्हिच मींस कि आप निष्काम होंगे, डिटैच्ड होंगे, तटस्थ होके जब चीजों को देखें तभी साइंस है.
और भारत के भारत के संविधान में ऐसा लिखा हुआ है, भारत के ही संविधान में ऐसा लिखा हुआ, सारी दुनिया के संविधानों में, कि आर्टिकल 51 ए सेज फंडामेंटल ड्यूटीज, इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया टू डेवलप साइंटिफिक टेम्पर। तो ये मैं जो कोट कर रहा हूँ साइंस के आधार पर है, इससे इसका हमको करने से हमारे अंदर कर्तव्य भाव पैदा होता है और फिर हम जो चीज हमसे होती है वो हमारे कर्तव्य के अनुसार होती है। तो इसमें ईश्वर को लेके आप आजकल आपके यहाँ काफी भारत देश में बहुत चक्कर चला, दुनिया में भी कुछ थोड़ा सा तहलका मचा हुआ है इसके लिए कि ईश्वर कौन है कैसे है। तो भारत पातंजलि योग सूत्र में ईश्वर की परिभाषा बड़ी सिंपल सी दी गई है, ये कहीं और कहीं नहीं बैठा होता है, ईश्वर कहीं अगर है तो आपके अंदर है। कैसे हो सकता है वो कि क्लेश कर्म विपाकाशाय अपरामृष्टा पुरुष विशेषा ईश्वरा, जो हम क्लेश और कर्म फल से परे हो जाता है वो ईश्वर है। आप हो जाए ऐसे हमने विधा बताई, कर्म हम कर्म फल से परे हो गए, क्लेश हमको प्रॉब्लम है, हम तप करने के लिए स्वयं तैयार है क्योंकि हमको समझना है अपने को। तो इस तरह से ईश्वर की परिभाषा आप ये स्थापित हो जाता है कि ईश्वर आप हैं, आपके अंदर है, लेकिन उस ईश्वर तक पहुंचने के लिए विधा है। आप कहीं अज्ञानता में फंसे रहेंगे तो सारी समस्याएं होंगी। तो ये मनोविज्ञान की जो वृत्ति है, ये जब आपके अंदर ये भाव हो जाएगा तो आपके अंदर स्वयं ये जिज्ञासा होगी, अगर आप ईश्वरत्व प्राप्त करेंगे तो आपके अंदर ये इसकी भी जिज्ञासा होगी कि संसार है क्या और ज्ञान कहाँ से। एजुकेशन का अर्थ ये सिर्फ ये नहीं कि आप किसी तरह से डिग्री लेके और सर्टिफिकेट लेके और जाके किसी के नौकर बन जाए, फिर तो आप गुलाम हो गए, और जब गुलाम हो गए तो फिर सारी समस्याएं हो जाएंगी। कोई आपको बताएगा ये करिए, कभी आपको ये परेशानी होगी, कभी वो परेशानी होगी, ये सारी समस्याएं हमारे, हमको लगता है कि सारे संसार में इसको बताना चाहिए, सबको समझ में आना चाहिए। अब पातंजलि योग सूत्र के जो पातंजलि योग सूत्र हैं उसके अष्टांग योग की जो विधा है, ये आप लोगों को ज्यादा मालूम है और यहाँ पे इतना समय नहीं है कि हम पूरी तरह से एक एक करके इसको अपने हिसाब से जो मैं पढ़ाता हूँ इसको, तो इसमें दो दिन दो क्लास लग जाते हैं इसी चीज को बताने में कि यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, ये यम और नियम जो है फिलॉसफी है, इसको आपको संज्ञान है, ये क्या होता है, ये भाव पहले पैदा करिए, उसके बाद फिर आसन और प्राणायाम से इसको सिद्ध करिए कि आपको ये ज्ञान हो गया है, और फिर उसको प्रत्याहार में उसको आप त्याग दीजिए। प्रत्याहार का मतलब जो ज्ञान आपको सेंसरी ऑर्गन से मिले हैं उनको त्याग के फिर जो आगे बचता है उसके लिए धारणा कर बनाए, और फिर ध्यान लगता है और समाधि हो जाती है, ये व्यवस्था है हमारे यहाँ की। तो इस पर अगर कोई सवाल होगा तो बाद में बात करेंगे, क्योंकि कवर को काफी चीजें करनी है, तो इसलिए अभी थोड़ा मैं यहाँ पे ज्यादा इलाबोरेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये भाव है हमारे यहाँ पे, बहुत अच्छी विधा है, इसको बना के रखा हुआ है कि कई तरीके, ऐसा करने से जो ध्यान लगने लगता है, जैसे दलाई लामा की बात में कर रहा था, बुद्धिस्ट भगवान बुद्ध की बात थी, वो जाके ध्यान लगा के बैठ गए थे। तो ऐसा अभी भी साइंस वाले सिद्ध कर रहे हैं कि अगर कोई ध्यान लगाता है, रेगुलरली ध्यान लगाता है, तो मिरेकुलस चीजें हो जाती हैं। जैसे कि कोई व्यक्ति अगर कोई चित्र देखता है तो उसके दिमाग में 10 सेकंड से ज्यादा वो चित्र नहीं रह पाता है, कहीं मन कहीं और चला जाता है। लेकिन जो व्यक्ति ध्यानस्थ होता है और उसका अनुभव करता रहता है, अभ्यास करता रहता है, वो ये दिखाया गया है साइंस वालों ने, 2003 की कहानी है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में दलाई लामा के ग्रुप MIT वालों से काम कर रहे हैं, हार्वर्ड वालों के साथ काम कर रहे हैं, और यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन और कई जगह पे काम कर रहे हैं। तो उन्होंने दिखाया कि एक चित्र जो है, अगर जो व्यक्ति ध्यान का अभ्यास करता है उसको 20 मिनट उसके दिमाग में वो रोक सकता है, मतलब तो आपका दिमाग इतना स्थिर हो जाता है कि आप चित्र को आपके दिमाग से हटता नहीं है। तो ये सिद्ध किया जा चुका है कि मन को हम इस तरह से अपने बस में कर सकते हैं, और वो अभ्यास, ये पिक्चर जो है थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी आपको, ये इसमें उसी एक और दूसरी स्टडी थी, वो नहीं थी, एक दूसरी और एक स्टडी थी उसी लगभग उसी समय की, दलाई लामा के ही जो प्रैक्टिशनर थे वो जो कि ध्यान लगाते हैं, ध्यान करते रहते हैं, उनका काम है डेली ध्यान करना, उन्होंने ये दिखाया कि जितने लंबे, इसमें और सब में हम अभी इतना एक्सप्लेन नहीं करेंगे, ये वाला जो फिगर है लास्ट वाला D,
इसको ये दिखाया जाता है जो 15,000 घंटे ध्यान दे कर चुका है या 30,000 घंटे जो ध्यान कर चुका है, 45,000 घंटे जो ध्यान कर चुका है, उसके जो दिमाग मेंटल इंटीग्रेशन कैपेसिटी को देखा गया तो उसमें जितना लंबा जो ध्यान किया है उतना लंबा उतना उसके अंदर इंटीग्रेशन कैपेसिटी बनती है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि विज्ञान के आधार पे भी ये कहा जा सकता है, जो ब्रेन की स्कैनिंग के आधार पे कहा जा सकता है, ब्रेन की जो एक्टिविटीज हैं उसमें जो गामा और अल्फा गामा इस तरह की जो वो एक्टिविटीज होती हैं, रिकॉर्डिंग होती है वो उसको अगर देखा जाए तो उसके आधार पे ये कहा जा सकता है कि ज्यादा ध्यान आप करें तो आपके अंदर ये ज्यादा शक्ति पैदा होती है। तो इस तरह से ये वैज्ञानिक ढंग से भी इसको देखा जा चुका है। अब फिजिक्स में मैंने ये गलती किया कि मैंने पूछा नहीं कि आपके ऑडियंस में साइंस के भी लोग होंगे, संभव है, और तरह के अगर नहीं भी साइंस के हैं तभी भी ये नाम तो सुना होगा, क्वांटम और थर्मोडायनामिक्स, कॉन्शसनेस इन इट्स मोस्ट एक्सपेंडेड एंड एक्सटेंसिव फॉर्म एनकंपसेस रिकॉग्नाइज ऑल रिकॉग्नाइजिंग नथिंग सेपरेट एंड दस सिंपली इज जस्ट बीइंग। It may in fact be opposite of the concept of quantum, which primarily separates even the energy into the packets of quanta. ये मेरा भाव है, ये मैंने अपने भाव रखा हुआ है कि consciousness को भी यहाँ पे quantum लोग बोलते हैं, लेकिन वो quantum कोई चीज अलग नहीं, योग की जो योग दर्शन है उसमें कोई अलग नहीं, हम आपसे किसी से अलग नहीं, कोई किसी से अलग नहीं है, किसी भी वस्तु से भी अलग नहीं है, तो हम सिर्फ जुड़ने की विधा नहीं जानते हैं तो हम तो अलग अलग देखते हैं। तो अगर ये फिजिकल वर्ल्ड इज रियली एक यहाँ पे एक वैज्ञानिक थे, उनका नाम था श्रोडिंजर, अरविंद श्रोडिंजर, उन्होंने ये लिखा हुआ किताब व्हाट इज लाइफ, उसमें उन्होंने चर्चा की है, उपनिषद की चर्चा की है, योग की चर्चा की है, तो उन्होंने कहा है कि जो फिजिकल वर्ल्ड है इट इज ए डीजनरेटेड कॉन्शसनेस, चित्त का जो पतन हो जाता है, प्रेसिपिटेशन कहते हैं, उन्होंने कहा था प्रेसिपिटेशन हो जाता है, जो चित्त जो है बहुत हाई लेवल का है, जो उसका प्रेसिपिटेशन हो जाता है, उसका डाउनफॉल हो जाता है, तब हम ये सारा संसार देखते हैं। तो इफ माइंड वेयर द क्वांटाइज कॉन्शसनेस देन फिजिकल रियालिटी इज जस्ट रिफ्लेक्शन ऑफ दैट परसेप्शन। ये नहीं कि सारा संसार अलग है, हमारे मन में ऐसा अलग है इसलिए ऐसा होता है। जिस दिन ये मन के ऊपर चले जाते हैं, जैसे वो सांख्य फिलासफी में है ना कि पंच भूत और पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच तन्मात्राएं, मन बुद्धि चित्त अहंकार, उसके बाद महत्व, तो मन के ऊपर बुद्धि के ऊपर चित्त को ही कॉन्शसनेस कहते हैं। तो इसके आधार पर ये कहा जा सकता है कि हमको वहां तक ऊपर जाने नहीं जाते हैं तो सारे डिफरेंसेस दिखाई पड़ते हैं। तो हम ये समझने की एक रीति है कि इसके पीछे क्या है। अब हम अब पहुंचते हैं एजुकेशन में। अब एजुकेशन में तरह तरह की चीजें हैं, कैंपस है, फैकल्टी है, एडमिनिस्ट्रेशन, स्टाफ, स्टूडेंट्स, ये सारे लोग होते हैं। और अब आजकल तो मल्टी डिसिप्लिनरी चल रहा है, इंटर डिसिप्लिनरी चल रहा है, होलिस्टिक चल रहा है, हर तरह का की टीचिंग और एजुकेशन और प्रैक्टिस चल रही है। तो इसको समझ इतना आसान नहीं है कि सिंपली हम इसको पढ़ के इसको यहाँ बता देंगे, बल्कि इसको समझना, खास करके भारत के शिक्षकों को ही जानना चाहिए कि वो जो भी हम पढ़ा रहे हैं, हम कोशिश करेंगे अभी आपको थोड़ा सा और बताने का कि आज की जो शिक्षा व्यवस्था है कहाँ से कैसे आई है। तो ये इनको जो आजकल मल्टी डिसिप्लिनरी हो रहा है, इंटर डिसिप्लिनरी हो रहा है, होलिस्टिक हो रहा है, ये इसलिए हो रहा है कि इसको सबको जोड़ना पड़ रहा है, क्योंकि ये सारी अलग अलग चीजें हम विधायों को नहीं देख सकते। इसीलिए पहले जमाने में हमारे यहाँ जब गुरुकुल हुआ होता तो फैकल्टी, एडमिनिस्ट्रेशन, स्टाफ, स्टूडेंट्स, कैंपस एक होते थे, सब ये अलग अलग नहीं होते थे। अभी आज कोई कोई वाइस चांसलर है, कोई डीन है, और कोई फैकल्टी अलग है, स्टाफ अलग होता है, स्टूडेंट्स अलग माने जाते, ऐसा नहीं होता था। वे गुरुकुल परिवार मानते थे, अपना ही कुल होता था और उसी में सारे लोग काम धाम करते, सारे लोग अपना जैसे परिवार की तरह करते थे। तो दैट इज ए होलिस्टिक व्यू, पारिवारिक ढंग से अगर जीवन जिया जाए तो दैट इज द बेस्ट वे टू लर्न एंड बी एजुकेटेड। तो अभी एजुकेशन लर्निंग
नॉलेज में हमारे पास इंस्ट्रक्शन में टीचर आचार्य गुरु और लर्निंग के लिए स्कूल या प्रकृति भी हो सकती है। यूनिवर्सिटी रैंकिंग इम्पोर्टेंट है, उसमें लाइब्रेरी देखा जाता है, टीचर रेशियो, टीचर स्टूडेंट रेशियो देखा जाता है, कितने पब्लिकेशन हैं, कितने लोग आपको जानते हैं, इन इन सारी चीजों को आज की जो विधा है ये यूनिवर्सिटी रैंकिंग वगैरह जो चल रही है या देश हर देश में क्या चल रहा है इसे करके देखते हैं। लेकिन वैदिक सिस्टम में क्या था, नॉलेज में से मैंने कहा पहले भी आकाश तत्व में होता है, फिर लर्निंग विद नेचर, हम सीखते नेचर, आर्टिफिशियल चीजें नहीं क्रिएट करते नेचर, इसीलिए पहले गुरुकुल जो होता था लोग जंगल में बैठते थे क्योंकि वहां पे प्रकृति के साथ ही रह के करते थे। ऐसा कोई जरूरी नहीं कि जंगल में जाना है, प्रकृति तो घर में भी होती है, लेकिन अगर फिर वहां पे सीखने की विधा उस तरह से होनी चाहिए। जो एजुकेशन की जो व्यवस्था है इसके बारे में क्या सोचते थे, और भारत की जो व्यवस्था है, जैसे हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की बात कर रहे हैं, तो भारत की जो व्यवस्था है जिसमें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बन रही है, इसमें ये देखना पड़ेगा कि भारतीय दर्शन क्या है, और उसको जो साइकोलॉजी या योग दर्शन जिसको कहते हैं, उसके आधार पे जो ज्ञान की व्यवस्था है उसको हम कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। ये बात गांधी जी ने काफी अच्छे से समझा था, उन्होंने एजुकेशन के लिए कहा था कि एजुकेशन का उद्देश्य जो है जीविकोपार्जन का उद्देश्य होता है, सांस्कृतिक उद्देश्य होता है, संपूर्ण विकास या शारीरिक मानसिक आध्यात्मिक विकास हो सके इसके लिए होता है, नैतिक और चारित्रिक विकास के लिए होता है, और मुक्ति का उद्देश्य मतलब जिसको मोक्ष कहते हैं, सा विद्या या विमुक्त है, मतलब शिक्षा ही हमें सब सारे बंधनों से मुक्त करती, ये भारतीय विधा है। और इसको समझना, जब अगर हम आज कह रहे हैं कि साइकोलॉजी और दर्शन के आधार पे, साइकोलॉजी एंड फिलॉसफी के आधार पे चाहते हैं, तो उसमें उन्होंने, गांधी जी ने ये कहा था कि 7 से 14 वर्ष की आयु में बालकों को शिक्षा अनिवार्य करनी चाहिए, वो भी निःशुल्क होनी चाहिए, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होनी चाहिए, जो कि आजकल की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में भी कहा गया है, लेकिन मेरा थोड़ा सा उसमें विरोध है। उसमें ये कहा गया है कि प्राइमरी स्कूल तक शिक्षा जो है वो मातृभाषा में होगी, उसके बाद प्रयत्न किया जाएगा कि मातृभाषा में होगी। तो उसमें समस्या ये है कि मैंने जो भी स्कूल खोला अनुभव है थोड़ा सा, मैंने हिंदी में स्कूल चलाने का प्रयत्न किया था, गांव का स्कूल है, लेकिन जब लोगों को ये पता लगा कि ये तो हिंदी मीडियम स्कूल है, तो प्राइवेट स्कूल का मतलब इंग्लिश मीडियम समझते हो, क्योंकि उनको यह है कि आगे चल के तो इंग्लिश में ही हमारे बच्चे का कल्याण होने वाला है। तो जब ये अगर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में ये निश्चित नहीं है, ये है कि आगे तो उनको शायद दूसरी भाषा में पढ़ना पड़ेगा, तो फिर कोई कोई अभिभावक ये नहीं चाहता है कि उसका बच्चा पहले, और मैं भी चाहूंगा ये कि अगर उसको किसी और भाषा में पढ़ना है तो फिर अपनी मातृभाषा में आज पढ़ के कल को किसी और भाषा में पढ़ेगा, उसके अंदर मातृभाषा के प्रति हीन भावना होती है। क्योंकि मैंने अनुभव किया था अपने जीवन में, जब मैं पढ़ता था, मैं तो गांव की अवधी भाषा बोलता था, तो मैं यहाँ तक कि मैं कॉलेज पढ़ता था, अवधी भाषा में हम लोग बात करते थे, तो हिंदी बोलने में भी परेशानी होती थी। और अभी हम ये कह रहे हैं कि हम सिर्फ इतने तक हमारा मातृभाषा में होगा, ये उचित नहीं है, जो कि महात्मा गांधी ने कहा शिक्षा का माध्यम मातृभाषा को, साक्षरता को शिक्षा नहीं कहा जा सकता। जैसे मैंने कहा कि अभी वेस्टर्न वर्ल्ड में किस तरह से वो कहते हैं पढ़ने लिखने का मतलब जिसे सरकारी काम उनको बताया जाए तो करने के लिए उनको आसान हो, शिक्षा के से मानवीय गुणों का विकास होना चाहिए, ऐसा गांधी जी ने कहा था, शिक्षा ऐसी हो जिसमें बालक के शरीर हृदय मन और आत्मा का सामंजस्यपूर्ण विकास हो, मतलब दिस वुड बी इंटीग्रेटेड, जैसे मैंने कहा कि हम आत्मा से अपने मन को देखते कहां जा रहा है, आत्मीय होना चाहिए, भगवद गीता में ऐसा लिखा हुआ है। और महात्मा गांधी ने कहा था कि सभी विषयों की शिक्षा स्थानीय उत्पादन उद्योगों के माध्यम से होंगे, इसका इन्होंने ये कहा स्थानीय उत्पादन उद्योग, मैं कहता हूं कि सारी चीजें जो प्रकृति है, जो कि आयुर्वेद का सिद्धांत है कि हमारी जो हमारा जीवन जो है वो हमारी स्थानीय जो इकोलॉजी है, वो सिस्टम है, उसके आधार पे चलता है, तो ऐसा होना चाहिए, महात्मा गांधी का ऐसा विचार था। तो उन्होंने और भी कई चीजें उन्होंने कहा था कि संपूर्ण शिक्षा का संबंध आधारभूत शिल्प होना, मतलब हमारे अंदर वी शुड लर्न समथिंग, स्किल होना चाहिए, और चुने हुए जो भी आप ढूंढते हैं उसको स्वावलंबी बनाता है वो, आप अगर इफ यू आर एबल टू डू योर ओन थिंग रादर देन लुकिंग फॉर जॉब,
देन यू हैव योर ओन क्रिएटिविटी, तो उसमें आत्मनिर्भर होता है व्यक्ति। और फिर इस प्रकार दी जाए बाल उसके सामाजिक और वैज्ञानिक महत्व को समझ सके, जो कि हमारे व्हाटएवर आवर स्किल्स भी है, स्किल डेवलपमेंट, अभी आज के प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है कि स्किल डेवलपमेंट होना चाहिए। और शारीरिक श्रम बहुत आवश्यक है, क्योंकि अभी आजकल हम लोग आराम करने के जिंदगी जो जी रहे हैं उसमें गांव भारत में सबसे ज्यादा डायबिटीज इस समय बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि लोग काम नहीं करना चाहते, सोचते आराम करेंगे। हमको जिसको कोई पैसे हो जाते हैं, धन हो जाता है, तो सोचता पहले आराम करेंगे। अभी गांव में भी लोगों को परेशानी हो रही, गांव में भी लोग आराम करने लगे हैं। तो इसलिए ये बहुत आवश्यक है, क्योंकि हमारा जीवन जो है वो संघर्षमय, जैसे मैंने कहा तप करना हमारा हमारा उद्देश्य होना चाहिए। तो इस तरह से महात्मा गांधी ने ग्रामीण भाव रखा कि जैसे वो लोगों को उद्योग करना है या कोई क्रिएटिविटी चाहिए, उनको किसी तरह का स्किल चाहिए, किसी तरह का व्यवसाय करना है, वो लोकल होना चाहिए। तो हमने प्रयत्न अपने जीवन में अपने प्रयत्न किया हुआ, एक हमने ऐप बनवाया हुआ हाट नाव, हाट का मतलब हाट बाजार जो होता है। और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि गांव की हर स्किल्स जो है, एवरी स्किल दे आर एबल टू एम्प्लॉय राइट देयर लोकली। और देन इसके बाद आपके पास और ज्यादा स्किल है तो दुनिया में भी बांटिए। अभी अमेरिका में हाथ की बनी चीजें बड़ी महंगी मिलती हैं, क्योंकि मशीन की बनी चीजें अब इतनी ज्यादा सिंपल हो गई हैं, मेड इन चाइना हो गई हैं, कि हाथ से बनी चीजें बहुत सारी भारत से आती हैं, यहाँ पे देखा हुआ है हम लोगों ने। तो हस्तकला, हस्तशिल्प ये बहुत आवश्यक है अपने डेवलपमेंट के लिए, और इसकी वैल्यू भी बढ़ेगी, ऐसा होता है। तो इस तरह से हमको शिक्षा में जीवन की विधियों को जोड़ लेना चाहिए। इसी तरह से श्री अरबिंदो ने भी कहा है, शिक्षा का प्रमुख लक्ष्य विकासशील आत्मा के सर्वांगीण विकास में सहायक होना चाहिए, ऐसा स्वयं प्रयोग करके उसको ऐसा करना चाहिए। तो इस तरह की भारत की विधा में दो लोगों के कोट यहाँ पे कर रहा था, बस इतना बताने के लिए थोड़ा सा। और जो एजुकेशन, जो शब्द शिक्षा जो शब्द है, उससे सीख या शिक्षक एवं शिष्य तीनों के लिए बराबर होता है। तो जहाँ पे ये, लेकिन इसके लिए सिस्टम बड़ा आवश्यक है, जहाँ पे जैसे मैंने कहा कि अमेरिका में अगर देखना है तो वो देखते हैं कि नहीं आप पढ़िए लिखिए जिसे आप को जो कहा जाए वो कर सकें, कि लेकिन अब जब ये इतना ही आपके जीवन का उद्देश्य रह जाएगा तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं परेशानी होगी। तो उसमें ऐसा लॉ क्यों बनाना पड़ता है? क्योंकि हमारे एथिक्स की, वी आर फेलिंग इन एथिक्स, वी आर नॉट एबल टू जैसे धार्मिक जीवन नहीं रह जी पा रहे हैं। धार्मिक जीवन का मतलब ये नहीं कि पूजा पद्धति की बात कर रहा हूं मैं, धार्मिक जीवन का मतलब है कि हम हमारे अंदर जो हमारा जो स्वभाव है उसके अनुसार हम जीवन जिए। और फिर उसमें आपको नियम कानून बनाने की जरूरत है। भारत में कभी कोई संविधान, प्राचीन भारत की बात मैं कर रहा हूँ, कभी कोई संविधान नहीं था। वहां का जो भी अभी वो गलतियां वहां पे, कोई ऐसा नहीं कह रहे वहां सब सही हुआ है, लेकिन विधा वहां की यही थी कि जैसे घर में माता पिता का आचरण देख के बच्चे सीखते हैं, उसी तरह से हम लोग राजा का आचरण देख के चलते सीखते थे। और जो उच्च कोट के राजा होते थे वो अपने को सेवा के भाव से सबका सारे सबकी अपनी प्रजा का पालन करते थे, प्रजा का। तो ये इस तरह से जो अब डेमोक्रेसी क्यों बनी है, क्योंकि वी हैव फेल्ड इन मॉरल, वी हैव मॉरल फेल्योर्स। और फिर पॉलिटिशियंस जो हमारे इसकी दुनिया में देख रहे हैं, सारी दुनिया में, सिर्फ भारत में नहीं या अमेरिका में ऐसा है, तो इससे कॉन्सिक्वेंस ऑफ बैड एजुकेशन, बिकॉज इफ वी गिव देम गुड एजुकेशन, जिसमें कि जो अभी हमारे यहाँ पे जो भारत में जिसको हम लोग साइकोलॉजी एंड फिलोसफी ऑफ एजुकेशन की बात कर रहे हैं, इसमें इथोस होना चाहिए, नैतिकता होनी चाहिए, सदाचार होने चाहिए। अगर ये सारी चीजें होंगी तो हमको इसकी परेशानी नहीं होगी। तो इस भाव से अगर हम अपने को देखें तो ऐसे देखा गया है कि हमारी स्लाइड आपके पास नहीं, हम दिखा पा रहे हैं, नहीं तो हम इसमें दिखाते कि साइंस वालों ने सिद्ध किया हुआ है कि जो ईश्वर की भी कॉन्सेप्ट, जैसे मैंने कहा ना कि हमारे अंदर है, साइंस ने भी ये सिद्ध किया हुआ है कि जो ब्रेन की स्कैनिंग करके, कि लोग यही सोचते हैं अंतरात्मा से यही सोचते हैं कि हमारे अंदर ईश्वर का भाव जो है, हमारा भाव ही ईश्वर का भाव है, अहम ब्रह्मास्मि की जो परिकल्पना है वो भी चलती है। तो इस तरह से अगर देखें तो हम अगर आज की हायर एजुकेशन सिस्टम भारत में जो है उसको देखना चाहें तो ये कॉलोनियल सिस्टम है, इसमें कोई ओरिजिनलिटी नहीं है, ये कॉलोनियल सिस्टम। पुस्तक से पढ़ाने की जो व्यवस्था बनी है वो पुस्तक आ जाने के बाद बनी है, पीपुल ऑफ द बुक,
जो है वो पीपल ऑफ द बुक अगर रिलीजियस वाइज देखें तो उसमें जीविस क्रिश्चियंस एंड इस्लाम के लोग आते हैं। वो ये कोई पुस्तक पढ़ते थे, पुस्तक पढ़ाने के तरीके थे, उन्होंने स्कूल कॉलेजेस खोले। इतना नहीं, भारत में नहीं था, भारत में भी तक्षशिला और नालंदा इसके पहले था, लेकिन जो आज की विधा हम जो देख रहे हैं पुस्तक के आधार पढ़ने का, उसको याद करके, उसको एग्जाम दे के, उसको कोई डिवीजन लाना, कोई ग्रेड ले आना, ये व्यवस्था भारत की नहीं है। भारत की व्यवस्था में ये अब तो हम कितना भी कुछ कर डाल रहे हैं उसमें प्रॉब्लम हो रही है। तो इस तरह की जो हमारे भारत की विधा में जो अगर हम भारत की के हिसाब से शिक्षा को डेवलप करें, वी कैन डेवलप दोज थिंग्स, इट कैन हैव ए पोटेंशियल ग्लोबल रोल आज की दुनिया में। तो और भारत में ये पद्धति जो है हमारे यहाँ पे यजुर्वेद में लिखा हुआ है, तैतरीय उपनिषद में लिखा है, शिक्षा वल्ली में लिखा हुआ है, तो उसमें हम थोड़ा सा आपके साथ ये करना चाहते हैं कि शिष्य और आचार्य के यश और ब्रह्म तेज, जैसे ये लिखा हुआ है शिक्षा वल्ली में जो कि तैतरीय उपनिषद से हमने लिया हुआ है, साथ साथ बढ़ने की प्रार्थना और पंच महासंहिताओं की व्याख्या की गई है, अधिलोक संहिता, आदि ज्योतिष, आदि विद्या, प्रवचन, आदि प्रजा, प्रजा की भी संहिता है जिसमें पूर्व में रूप में माता, उत्तर रूप पिता और संतान संधि रूप है ऐसा। तो ये मतलब माता उत्तर पूर्व रूप, माता उत्तर रूप पिता और प्रजनन कर्म जो है वो संयोजक है ये आत्मा को एक शरीर देने के लिए, जीव बनाने के लिए। ये भारत की बड़ी जबरदस्त विचार हैं जो कि बहुत आवश्यक है हमको जानने के लिए कि शिष्य गुरु और अपने शिष्य और सामाजिक गृहस्थ को सद आचरणों पर चलने की प्रेरणा देता है। वो कहता है सत्यम बद धर्मम चर स्वाध्याय यान अन्मा प्रबदा, अर्थात सत्य बोलो, धर्म का आचरण करो, स्वाध्याय में आलस्य मत करो, ये सारे काम हमको बताए जाते हैं। उसमें ये आचार्य ये भी कहते हैं इस शिक्षा वल्ली में के आधार पे मैं कह रहा हूँ, 11वें अनुवाद में लिखा हुआ है, मातृदेव हो, पितृदेव हो, आचार्य देव हो, अतिथि देव हो, ऐसा करके हमको सामने रखा हुआ है। तो अब आज की जो जो ये हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है उसके आधार पे जो हम अगर देखते हैं तो इसको 3 भागों में बांटा गया है। आप लोग इसको जानते हैं, मेरी स्लाइड काम नहीं कर रही इसलिए मुझे ऐसे ही बताना पड़ रहा है आपको। तो उसमें जो 3 भाग हैं शिक्षा के, उसमें ये कहा गया है कि एज 6 to 18, एक मिनट, 3 years आंगनबाड़ी उन्होंने लगाया हुआ है कि 3 से 6 जो है, सॉरी वो 6 to 18 नहीं था, 16 to 18 था। तो इसमें जो 3 वर्ष की उम्र में बच्चे को आंगनबाड़ी में, मतलब कि अभी आजकल जो क्रच वगैरह है, बेबी केयर्स वगैरह जो है वहां पे भेजना है, मतलब घर से ज्यादा उसकी बाहर शिक्षा होगी। फिर उसके बाद उनकी शिक्षा जो दूसरे लेवल की है वो क्लास 1 and 2 एज 6 and 8 की होगी। ये फाउंडेशन है, फाउंडेशनल है। उसके बाद इन्होंने ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की बात मैं कर रहा हूँ, उसमें है कि फिर क्लास 3 to 5 एज 8 to 11 वो प्राइमरी स्कूल की शिक्षा है प्रिपरेशन के लिए। फिर मिडिल स्कूल की शिक्षा है जो कि ग्रेड 6 to 8 के लिए है, और उसके बाद फिर सेकेंडरी शिक्षा है, और उसके बाद फिर हायर एजुकेशन है। तो ये जो बांटा गया है इसमें हमारा और सबको तो ठीक है, पहली बात यह है कि ये हमारे यहाँ की व्यवस्था नहीं है। हालांकि ये तो बांटा गया, हमारे यहाँ भी बांटा जाता है, पहले माता शिक्षा देती है, फिर पिता शिक्षा देता है, फिर उसके बाद उनका उपनयन संस्कार होता है, फिर गुरु के यहाँ जाते हैं, फिर गुरु से शिक्षा लेके फिर वो जीवन में अपने जिनको जैसा अनुभव होता है, जिनकी जो आवश्यकता होती है अनुसार काम करते। तो ये बांटा तो गया है, लेकिन जो आंगनबाड़ी वाली जो मेरी ये सबसे बड़ी जो मेरी मेरा ऑब्जेक्शन है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में, वो कि माता पिता नहीं बल्कि कोई तीसरा शिक्षा देगा। क्योंकि ये बात यह है कि हमको हमारे संपर्क होने चाहिए विद्यार्थी से। मैं अभी मेरे एक विद्यार्थी है, उसने PhD किया मेरे साथ, उस कभी फोन किया, उसके पिताजी का देहांत हो गया था 2 साल पहले। आई मीन शी इज प्रॉब्ली ओवर 40 ईयर ओल्ड वो लेडी हु हैज 2 children also,
एंड एक बार मुझे फोन करके बोली कि मैं अब आपको पिता मानती हूँ, क्योंकि हमारे पिताजी नहीं, कोई परेशानी होती तो मैं आपको कॉल। मैंने कहा कि भाई देखो मैं तुम्हारी माता हूँ, तो वो समझ नहीं पाई कि माता कैसे हो सकते हैं आप। मैंने कहा जो जो शिक्षक होता है मेंटोर, मैं उसका मेंटोर हूँ क्योंकि उसने पीएचडी मेरे साथ किया। मैंने कहा कि ये गर्भ धारण करने की ये स्थिति है जिसमें कि जब तुम्हारे पास आई तो यू डिडंट नो एनीथिंग, बच्चे की एकदम तरह आई थी और मैंने तुमको समझा और तुमको समझाने का प्रयत्न किया। तो जैसे माँ गर्भ धारण करती है, बच्चे को खूब अच्छे समझती है, फिर उसको संस्कार देती है, तो मेरी मेरा काम है संस्कार देना, तो मैं एक माता के समान हूँ। उसी तरह से माता का बहुत जबरदस्त रोल है, अगर उसको आप आंगनबाड़ी में भेज रहे हैं तो उसका संस्कार तो आंगनबाड़ी वाला होगा। तो ये हमारा थोड़ा सा यहाँ पे एक बात हम बताना चाहते हैं। दूसरा जैसे हमने कहा कि मातृभाषा की जो बात है वो मुझे लगता है एक डर वाली बात है। बाकी जो अगर हम देखना चाहें तो हम ये देखेंगे कि जो हायर एजुकेशन है, हायर एजुकेशन को जिस तरह से भारत में अभी बनाया गया है वो हमारे यहाँ की दूसरी, भारत के जो योग दर्शन है या हमारे यहाँ का न्याय दर्शन है या हमारे वैशेषिक दर्शन है, इन सब में शिक्षा का दूसरा रूप, गुरुकुल की जो व्यवस्था वहां पे दूसरा रूप है। तो उस रूप में ये है कि हमको आपको पूरी तरह से ज्ञान होना चाहिए। वहां पे कोई ग्रेडिंग नहीं होती, भारत में ABCD ग्रेडिंग नहीं होती, फर्स्ट डिवीजन सेकंड डिवीजन थर्ड डिवीजन नहीं होता है, आपको सब कुछ जानना है। अभी अगर उदाहरण के रूप में देखें तो पांडव जब शिक्षा दे के आए तो उनकी उनकी दक्षता देखी गई, आप दक्ष होना चाहिए। अभी हमारे यहाँ पे दक्षिणा दी जाती है, गुरु दक्षिणा दी जाती है, पैसा दे दीजिए और काम काम हो गया, मतलब घूसखोरी वहीं शुरू हो गई कि हमको पैसा दे के गुरु दक्षिणा का मतलब कुछ पैसा देना, गुरु दक्षिणा का मतलब ही नहीं, गुरु दक्षिणा का मतलब है गुरु के सामने दक्षता दिखाइए अपनी और जिस जो भी काम करने आए उसमें पूरे दक्ष हो जाइए। तो जैसे पांडवों का था तो उनको उनके जो भी अपने अस्त्र शस्त्र थे, जो भी ज्ञान था, वो उसको अपनी दक्षता को दिखाते थे और उसको गुरु दक्षिणा माना जाता था। तो इस तरह की बातें आवश्यक है। लेकिन हमारे यहाँ जो आपके नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में भी जो समस्या है वो ये है कि अभी वहां पे दीक्षा की बात जो हो रही है, दीक्षा शब्द जो है आपके नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में, अभी आप लोग तो जानते हैं दीक्षा का मतलब क्या होता है, तो दीक्षा का भी मतलब होता है कि वो व्यक्ति दक्ष बने। और यहाँ पे लिखा हुआ है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर नॉलेज शेयरिंग, DI, इसमें एस वगैरह कहाँ से के, तो DI या शेयरिंग, शेयरिंग में ए और जोड़ दिया गया, दीक्षा कर दे। तो भाषा की जो दासता है अंग्रेजी शब्द से, दीक्षा तो हम मैंने कहा ना दक्षता दक्षता से आती है संस्कृत में, इतनी जबरदस्त भाषा है, सारी संसार की सब सर्वोपरि भाषा संस्कृत है, लेकिन हम दीक्षा शब्द का जो एक्रोनिम है वो है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर नॉलेज शेयरिंग। इससे कौन सी, इससे हीन भावना पैदा होगी व्यक्ति के अपने देश के प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति, अपने संस्कार संस्कृति सभ्यता के प्रति हीन भावना पैदा होगी, जिसके अंदर ये कहा जाएगा दीक्षा जो है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर नॉलेज शेयरिंग है, या कि उन्होंने स्वयं भी कहा है स्टडी वेब्स ऑफ एक्टिव लर्निंग फॉर यंग एस्पायरिंग माइंड, मतलब क्या कलाबाजी करके इन लोगों ने निकाला हुआ है शब्द का, स्वयं शब्द जो है आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में है उसका, वो एक्रोनिम किसका है, स्टडी वेब्स ऑफ एक्टिव लर्निंग फॉर यंग एस्पायरिंग माइंड, मतलब किसी न किसी तरह से स्वयं को बनाना है। तो इस तरह के जब अगर भाव हैं तो ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आप कोई कितना भी करे वो मुझे नहीं लगता है कि कहीं इसको आगे ले जाएगी, आज नहीं तो 20 साल बाद ये पता लगेगा और दास्ता हमारे अंदर घर कर गई है। जैसे कि हमारे यहाँ का जो संविधान है, हमारे यहाँ की जो राजनीतिक व्यवस्था है, ये सब हमारी नहीं है, ये हमारे यहाँ इस तरह से भाव नहीं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमारे यहाँ के लोग परफेक्ट हैं, लेकिन अगर हमको शिक्षा देनी है तो इस भाव से करना चाहिए जिससे लोगों को ये ज्ञान हो सके। तो अभी वैसे तो बहुत सारी एक दो बातें मैं और कह के समाप्त करता हूँ क्योंकि समय बीतता गया, लगभग हमारे 1 घंटा सब लगभग हो भी गया है। तो हमारे यहाँ के जो व्यवस्था है वो है कि मदर इज द फर्स्ट गुरु, और वो इंट्रोड्यूस करती है वो संस्कार देके, फिर वो पिता को इंट्रोड्यूस करती है, फिर पिता क्या करता है, पिता को उसका बच्चे को घर में ही उसका एक्सपेंशन ऑफ होराइजन,
इंट्रोड्यूसेस वो एक्सपेंशन होराइजन, मतलब बाहर की चीजें क्या हैं, कैसे हैं, बड़ा हो जाता है बच्चा तो कार्यभार में देखता क्या क्या कैसे, उसके अंदर जिज्ञासा और पैदा करता है कि जिससे कि वो संसार को जानने की उसके अंदर जिज्ञासा पैदा हो, और फिर वो आचार्य को इंट्रोड्यूस करता है, तो आचार्य फिर उसको सारे ब्रह्मांड की बातें बताता है, उनको जिज्ञासा पैदा करता है कि वो ब्रह्म को जानने की उसके अंदर इच्छा होती है, तो उसको आचार्य का काम है कि ब्रह्म को इंट्रोड्यूस करे। ये हमारे भारत की व्यवस्था है शिक्षा की, लेकिन अभी इस तरह तो है नहीं, ऐसा हो नहीं पा रहा है। अब उसमें सबसे ज्यादा योगदान जो है माता का है, इसलिए मैंने जो विरोध व्यक्त किया है अपना कि जो आंगनबाड़ी वाली बात है, वो आंगनबाड़ी से हमारे अंदर पतन होगा हमारे भारत की परिस्थिति में, क्योंकि पहली बात तो नारियों के अंदर बहुत बड़ी शक्ति होती है, ऐसा भी कहते हैं लोग, यत्र नारी से पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता, और इसका इसकी व्याख्या वो इतनी आसान नहीं जितना लोग सोचते हैं कि बस कोई नारी है तो उसकी पूजा करना, ऐसा नहीं, उसका मतलब है जो नारी है वो पूजनीय हो सकती है, उसके अंदर पोटेंशियल है, तो वो पोटेंशियल इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो नारी को यह स्थान देना चाहिए, उसकी शिक्षा दीक्षा होनी चाहिए, और उसको ये उसके अंदर ये भाव होना चाहिए कि जो अगली पीढ़ी आए उसको किस तरह से आगे बढ़ाए। और ऐसा भी कहा गया है कि एक जो मैं आखिरी में बात कहना चाहता हूँ शिक्षा के बारे में, कि उपाध्यायान दशाचार्यम आचार्याणाम शतम पिता सहस्त्रम तु पितृण माता गौरवाणेन इति उच्यते। उपाध्याय का मतलब जो शिक्षक होता है, पढ़ के जो पढ़ाता है वो 10 उपाध्याय एक आचार्य के बराबर, और 100 आचार्य जो है वो एक पिता के बराबर होते हैं, क्योंकि वो अनुभव करा सकता है, उसने बच्चे को प्रकृति देखा हुआ है, और 1000 पिता एक माता के बराबर होते हैं, क्योंकि जो संस्कार दे दिया उसने, जो कि उसको गर्भ से बच्चे को जानती है, जो संस्कार वो दे सकती है कोई दे ही नहीं सकता, आंगनबाड़ी वाला कभी कुछ नहीं कर सकता, वो कबाड़ी कर देगा, कबाड़ा कर देगा, आंगनबाड़ी से कबाड़ी पैदा हो सकते हैं, लेकिन माता जो है वो संस्कार दे सकती है। तो इस भाव से हम अगर देखें तो हमको ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है, जो भारत की व्यवस्था थी गुरुकुल की व्यवस्था थी, जिसमें कुल का मतलब होता है कम्युनिटी, और उसकी अपनी विधा थी, कैसे करते, बड़े इफेक्टिवली करते थे, उन सब चीजों को समझने की आवश्यकता है, और उस भाव को कम से कम जो भी हमारे यहाँ पे है ये व्यवस्था वो ठीक है, लेकिन उस भाव को हमको सबके समक्ष प्रस्तुत करना है। और आज की जो व्यवस्था, जैसे मैंने कहा, ये व्यवस्था यूनिवर्सिटी हो या कॉलेज हो, जो शिक्षा के टेस्ट करने की सारी चीजें हैं, ये चर्च में पहले शुरू हुई, और चर्च के आधार पे डीन, चांसलर, ये सारे लोग उन चर्च के नाम है, तो हम ये नहीं कह रहे कोई विरोध नहीं उनसे, तो समझने की बात है, भारत की विधा में अगर समझना है तो हमको इस तरह से समझना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे इसको समाप्त करते हैं बात, उसके सवाल भी होंगे,